कलयुग के एक ऐसे देवता जिनकी आराधना करने से भय का नाश हो जाता है, उन्हें हम भैरव बाबा कहते हैं। बटुक भैरव बाबा को शिव का बाल रूप माना जाता है। माँ काली के पुत्र के रूप में भैरव बाबा को जाना जाता है। मेरे पिछले वीडियोस में मैंने बाबा की और भी साधनाएं बताई हैं। यह साधना गृहस्थ लोगों के लिए बहुत ही उत्तम है। स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने छोटे से चैनल में। कलयुग में भैरव बाबा को जागृत देवता माना जाता है। दोस्तों, भैरव बाबा की साधना अलग अलग रूपों में की जाती है, कहीं उग्र रूप तो कहीं सौम्य रूप। भैरव बाबा को कहीं पर कुल देवता तो कहीं पर ग्राम देवता के रूप में पूजा जाता है। कुछ विशेष प्रकार की साधनाओं में भैरव बाबा के मंत्रों को सुरक्षा के मंत्र के रूप में प्रयोग किया जाता है। भगवती दुर्गा या माँ काली के रूपों के साथ में भैरव बाबा हमेशा चलते हैं। भैरव बाबा की आन देने पर माँ काली की रुकी हुई सवारी भी साधक को प्राप्त हो जाती है, यानी भैरव बाबा माँ काली को मनाने में भी सक्षम होते हैं। आज मैं आप लोगों को जो साधना बताने जा रहा हूँ वो मुझे मेरे गुरुजी ने प्रदान की है। यह एक सात्विक साधना है। उससे आपको भैरव बाबा की कृपा और उनकी सवारी भी प्राप्त हो सकती है। भैरव बाबा की साधना से माता काली भी प्रसन्न होती है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं हम इस साधना के चरण को। सबसे पहले साधना के लिए जो आवश्यक चीज़ें हैं उनके विषय में आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले आप आसन बिछा लें, एक लकड़ी का पाट अपने सामने रख लें, उसके ऊपर कपड़ा बिछाकर भैरव बाबा की एक तस्वीर या फिर उनकी मूर्ति रख लें। अब जिन पे हम लोग धूप करते हैं वो अंगारे एक मिट्टी के बर्तन के ऊपर रख लें। फिर सामने एक सरसों के तेल का दीपक जला लें। भैरव बाबा को समर्पण भाव से प्रार्थना करें और उसके बाद में भगवान गणेश की स्तुति अपने गुरु को याद करके 2 लौंग अपने गुरु को अर्पण करें। उस अंगारों के मध्य में रखकर उनको जलाएं। 2 लौंग अपने पितरों को, 2 लौंग अपने कुल देवता को, कुल देवी को अर्पण करें। उसके बाद में भैरव बाबा को 2 लौंग 1 बताशे का भोग लगाएं। उसी अंगारे पर उनको भोग लगाना है। उसके बाद में पान की दुकान से लाया हुआ मीठा पान अंगारे पर चढ़ा दें। फिर 5 लड्डू का प्रसाद थोड़ा थोड़ा करके बाबा को चढ़ाएं। 1 सिगरेट भैरव बाबा को अर्पण कर दें। उसके बाद में भैरव बाबा का ओम ह्रीम भैरव भैरवाय फट स्वाहा मंत्र एक बार फिर से, ओम ह्रीम भैरव भैरवाय फट स्वाहा। यह मंत्र भैरव बाबा की शक्ति को जागृत करता है। दोस्तों, रुद्राक्ष की माला से 11 माला इस मंत्र की आपको जाप करनी है। हर रविवार को आपको इस विधि को करना है। प्रतिदिन भैरव बाबा की जोत जलानी है, दीपक अर्पण करना है और ओम नमः शिवाय की 1 माला पहले और 1 माला बाद में आपको करनी है। इस छोटे से उपाय से बाबा अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं और आपके सारे दुख और कष्टों का निवारण करने के लिए आ जाते हैं। भैरव बाबा की शक्ति आपको अवश्य ही प्राप्त होती है। प्रतिदिन 1 माला इस मंत्र की रात्रि 8 बजे आपको हमेशा करनी है। प्रत्येक रविवार के दिन यह विधि बताई गई है, उसके अनुसार आप साधना करें और भैरव बाबा में अटूट विश्वास रखिए। दोस्तों, वो आपके कार्य अवश्य बनाएंगे और आपको आशीर्वाद अवश्य प्रदान करेंगे। 11 रविवार में भैरव बाबा आपके समस्त दुख दूर कर लेंगे, मनोकामनाएं पूर्ण कर लेंगे। वीडियो कैसा लगा दोस्तों? लाइक कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी, हर हर महादेव।